Good morning everyone. Myself Dr. Nidhi Devangan, Assistant Professor in Mathematics from Government Pandit Sambhajaran Shukla College Dharziva, Raipur. आज के लेक्चर में हम देखेंगे हार्डमर्ट्स थ्री सर्कल थ्योरम. द स्टेटमेंट ऑफ द थ्योरम इज लेट एफ जेड बी एनालिटिक इन द एनुलर रीजियन वेयर मॉड जेड लाइज बिटवीन आर वन एंड आर थ्री एंड सपोज वी एज्यूम दैट आर टू लाइज बिटवीन आर वन एंड आर थ्री. नाउ लेट M1, M2, M3 be the maxima of mod Fz on the three circles. Mod Z is equals to R1, R2, R3 respectively. Then we have to show that M2 to the power log R3 by R1 less than equals to M3 to the power log R2 by R1 into M1 to the power log R3 by R2. So to prove this relation, first of all we consider the function Fz is equals to z to the power alpha into small fz, where alpha is a real constant जिसकी value हम आगे calculate करेंगे. And also since we have given this function small fz is analytic and also z to the power alpha is analytic, so it is clear that the function capital Fz is also analytic in the annulus mod z lies between R1 and R3. Since alpha is not an integer, the function capital Fz is a multivalued function. So for the convenience, we cut the annulus along negative real axis. We obtain a domain in which the principal branch of this function is analytic. यहाँ हम ब्रांच कट का यूज़ कर रहे हैं ताकि हमारा फंक्शन जो है वो मल्टी वैल्यूड से सिंगल वैल्यूड में कन्वर्ट हो जाए. एंड also it may be noted that the branch points of the function are always to be found among those points for which two or more value more of the values of the function become equal. So we use the branch cut, and actually the branch cut is a boundary so introduced that the corresponding branch is single valued and regular throughout the cut plane. And a branch of a multivalued function is a single valued function which is analytic in some domain at each point of which the function is one value of another function fz. Now by the maximum modulus principle, mod fz attains maximum value on the boundary of the cut annulus. Now if we consider a branch of this function which is analytic in the part of the annulus for which argument of z lies between pi by 2 and 3 pi by 2, then we see that the principal value cannot attain its maximum modulus on the cut and so must attain it on one of the boundary circles of the annulus. So thus it is shown that when mod z lies between R1 and R3, then we have mod z to the power alpha fz is less than equals to maxima of r1 to the power alpha m1 and r3 to the power alpha m3. Now hence if r2 lies between r1 and r3, or we say that on mod z is equals to r2, we must have r2 to the power alpha m2 is less than equals to maxima of r1 to the power alpha m1 and r3 to the power alpha m3. यहाँ पे mod z पे ये r2 हो जाएगा and इसकी वैल्यू मैक्सिमम मॉडुलस इन द रीजियन r2 इज गिवन बाय m2 इन द स्टेटमेंट. तो सपोज दिस इज इक्वेशन नंबर वन. नाउ वी चूज अल्फा सो दैट R1 to the power alpha m1 is equals to R3 to the power alpha m3. कि ये दोनों हमने अल्फा को ऐसा चूज किया कि सपोज ये दोनों वैल्यू हमारी इक्वल हो जाए तो हमें ये रिलेशन मिलता है. इससे हम लिख सकते हैं R1 by R3 to the power alpha is equals to m3 by m1. R1 वाले टर्म्स को हमने एक साइड कर लिया एंड मैक्सिमम मॉडुलस वाले टर्म को एक साइड. सो यहाँ से हम अल्फा की वैल्यू निकालेंगे तो उसके लिए यदि हम दोनों पक्षों में लॉग लेंगे तो हमें मिलेगा log alpha log of this value is equals to log of this value. So we can return as alpha is equals to log of m1 by m3 divided by log r3 by r1. Suppose this is equation number 2.
नाउ विद द वैल्यू ऑफ दिस अल्फा, हम इक्वेशन नंबर वन पे इस वैल्यू को रखेंगे, और चूंकि हमने अल्फा को ऐसा चूज किया कि ये दोनों वैल्यू सेम है, तो हमें रिलेशन या तो आर टू अल्फा एम टू लेस देन इक्वल टू इधर दिस वैल्यू और दिस वैल्यू. सो हमने यहाँ पे लिखा है इक्वेशन नंबर वन से हमें मिलता है आर टू टू द पावर अल्फा एम टू इज लेस देन इक्वल टू आर वन अल्फा एंड इन टू एम वन. नाउ एम टू इज लेस देन इक्वल टू आर टू बाई आर वन टू द पावर माइनस अल्फा इन टू एम वन. अब यहाँ हम अल्फा की वैल्यू पुट करेंगे इक्वेशन नंबर टू से, तो ये हमें कितना मिलेगा आर वन आर टू बाई आर वन टू दी पावर माइनस लॉग एम वन बाई एम थ्री डिवाइडेड बाई लॉग आर थ्री बाई आर वन इंटू एम वन. अब यदि हम सभी पक्षों में इसकी पावर लॉग आर थ्री बाई आर वन ले लें, यहां भी लॉग आर थ्री बाई, तो ये वाली वैल्यू हमारी कैंसिल हो जाती है, तो हमें वैल्यू मिलेगा एम टू टू दी पावर log r3 by r1 less than equals to r2 by r1 to the power minus log m1 by m3 into m1 log r3 by r1. अब ये वैल्यू को हम लिख सकते हैं m1 by m3 minus log r2 by r1 into m1 by m1 to the power log r3 by आर वन. ये वैल्यू हम कैसे लिख सकते हैं कि आपका जो पावर में था वो यहाँ नीचे आ गया. एक्चुअल में वी हैव द फॉर्मूला, इफ वी हैव ए टू द पावर लॉग बी इज इक्वल टू ई टू द पावर लॉग ए, इसको हम इतना लिख सकते हैं ई टू द पावर लॉग ए एंड होल टू द पावर लॉग बी. सो इसको हम लिख सकते हैं ई टू द पावर लॉग ए इंटू लॉग बी, इसको लिख सकते हैं ई टू द पावर लॉग बी इंटू लॉग ए, एंड दिस कैन बी रिटर्न एज अगेन ई टू द पावर लॉग बी एंड होल टू द पावर लॉग ए. तो यहां से फिर हम लॉग एक्सपोनेंशियल लॉग को कैलकुलेट करें, देन दिस कैन बी रिटर्न एज बी टू द पावर लॉग ए. दैट मीन्स हम लिख सकते हैं ए टू द पावर लॉग बी इज इक्वल टू बी टू द पावर लॉग ए. सो इसके थ्रू हम इस वैल्यू को a log b को हम लिख सकते हैं b log a के टर्म में, तो हमें ये रिलेशन मिलता है. अब यहाँ पे m1 टू द पावर दिस एंड m1 टू द पावर दिस, इसको सिंप्लीफाई करेंगे एंड पॉजिटिव पावर के टर्म्स में यदि हम इसको लिखें, तो यहाँ से r1 आपका कैंसिल हो जाएगा, ये मिलेगा m1 टू द पावर माइनस log ऑफ r2 टू बाई आर थ्री, तो ये नेगेटिव टर्म यदि हम हटाएं तो हमें कितना मिलेगा m1 टू द पावर log r3 थ्री बाई आर टू एंड इंटू एम थ्री, यहां से हमें मिलेगा एम थ्री टू दी पावर माइनस लॉग आर टू, सॉरी दिस इज वन अपॉन एम थ्री माइनस टू दी पावर माइनस लॉग आर टू बाई आर वन. तो इसको यदि हम लिखें ये आपका वन अपॉन एम थ्री, दैट मीन एम थ्री टू दी पावर माइनस वन, सो दिस बिकम्स एम थ्री टू दी पावर लॉग आर टू बाई आर वन. सो फाइनली हमें रिजल्ट मिलता है एम टू टू दी पावर लॉग आर थ्री बाई आर वन लेस देन इक्वल्स टू एम वन टू द पावर लॉग आर थ्री बाई आर टू इंटू एम थ्री लॉग टू द पावर लॉग आर टू बाई आर वन. सो ये रिलेशन जो है वो हार्डवर्ड थ्री सर्कल थ्योरम का रिजल्ट है, हेंस प्रूफ्ड.